जय श्री राम दोस्तों। आज मैं फील्ड में आया था फाइबर केबल बांधन। तो ये फाइबर केबल हम पोल के ऊपर बांधांगा। तो मैं दिखाऊंगा वीडियो में कि फाइबर केबल पोल पर कैसे बंधेगी। सो गाइस, खंभा की सीढ़ी लगा दी मैंने और कुछ इतना लंबा तार ले लेंगे, उसमें डबल कर लेंगे और काट लेंगे। तो चलो फिर केबल उठाऊं और भाई चलो सीढ़ी पे। ओए चुद की बसंती बहन तो पाँव काटे कट गए पर आगे। हाँ देखो, जिंदगी की तलाश में मौत के कितना नजदीक आ गई। अब जो तार हमने ली थी ना, वो इसी हुक में फंसा देंगे, इसका घुंडी मार देंगे, इसने फाइबर केबल का लपेट देंगे। तो तार का तार लपेटा पीछा कुछ इस तरह दिखेगी। मैंने एक खंभा वो पिछला कर दिया, एक खंभा वो कर दिया, 2 खंभे हो गए, आगे 10 खंभे हो रहे हैं। ऐसे ही मिलते हैं गाइस फिर कभी। अभी फाइबर बांधनी है।